राम राम सा सभाने। आज रो दिन थोड़ो मारो अलग ही गयो, मज़ो आई गयो आज दिन। आज सुबह उठन है पहला चाय बना दी, चाय बनान पापा ने दे दी है पहला। पछे मैं सोचो बरसात रो मौसम है तो बढ़िया चाय पी ला। थोड़ी देर होगी बरसात रो मौसम हट गो, जित दोस्त आई को और नमकीन ले ली मैं एक पैकेट। उन्होंने मैं उन कह दिया तू घर निकल जा। ओके ठीक है, तो मैं जितना सोचो मैं बरसात जा ही है बाहर घूमन आ जाओ, तो बाहर निकल गो। जितना सोचो बरसात में दोस्तों साथ घूमने का मज़ो अलग आवे, तो मैं गयो सीधो मारे दोस्त रे कने। दोस्त कन जाने वो कहे मैंने मैं को बाजार चला पर कोई सामान लावणो है फल फ्रूट। जने मैं कही फल फ्रूट वगैरह ले लिया। जितने संजो देखियो तो बहुत बढ़िया प्यारो लागो। उन बाद जो आपने अच्छो लागो मन कमेंट करो।